आपको भी सांस लेने में दिक्कत, वीजिंग, अस्थमा जैसी प्रॉब्लम्स है तो सुनो। डॉक्सोरिल 650 एक डॉक्सोफाइलिन सस्टेन रिलीज टैबलेट है। ये अस्थमा, सीओपीडी और ब्रोंकाइटिस जैसे केसेस में दी जाती है। ये टैबलेट लंग्स के एयरवे को रिलैक्स करती है, जिससे सांस लेने में आसानी हो जाती है। ये पेन या फीवर की मेडिसिन नहीं है एंड सिर्फ डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन पर यूज की जाती है। टैबलेट को तोड़ना या चबाना नहीं एंड बिना डॉक्टर के परमिशन के यूज ना करें। सांस की प्रॉब्लम हो तो डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करें। फॉलो फॉर मोर मेडिसिन इंफॉर्मेशन। थैंक यू।